गर्मियों की तपती दोपहर थी। एक हरा भरा तोता पेड़ की शाख पर बैठा प्यास से बेहाल था। पास ही एक सफेद कबूतर मिट्टी के घड़े में पानी भरकर लाया और पेड़ के नीचे रख दिया। तोता खुश होकर बोला, तुम बहुत नेक दिल हो। कबूतर मुस्कुराया, गर्मी सबको लगती है, दोस्ती में राहत भी साथ मिलती है। दोनों ने मिलकर पेड़ पर पत्तों की छांव बनाई और नीचे पानी का प्याला रखा। अब वहां कई पक्षी आकर ठंडक पाते थे। धीरे धीरे वह जगह पंछियों का ठंडी छांव वाला आशियाना बन गई। फिर किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।